तू साइड में हट जा। तू साइड में हट जा। ओ बाचा वो आता ओट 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 लगा ओट। सीधा वो सीधो लेना चाहे तो को मार लगती है। ओलाड़े हो बिल्ली ओलाड़े हो। वो मार दोस्तों प्रोग्राम चल रहा है फिर से देखते हैं भाई। ये तो एकदम से ढलान थी, ट्रैक्टर चढ़ नहीं पाया। काफ़ी जोर लगाने के बाद, जोर आजमाइश के बाद साहब भाई मैं ना लगा रहा था कि भाई भाई निकल गए।
भाई साहब बात नहीं बनी आखिरकार फिर से। दोस्त यार काफ़ी दिनों बाद व्लॉग बनाने का मौका मिला है तुम्हें। काफ़ी दिन हो गए थे व्लॉग बनाए हुए, सोचा आपको कुछ तड़कता भड़कता दिखा दूँ। शहरी शहरी जगह में कोई मज़ा नहीं है भाई साहब। गाँव में आओ अपने, उसी में मज़ा है। दोस्तों ढलान काफ़ी है, ट्रैक्टरों की कोई गलती नहीं है बिल्कुल भी। लो भाई प्रोग्राम फिर से चल चुके हैं भाई। नमस्कार दोस्तों, कैसी लगी वीडियो आपको ज़रूर से ज़रूर बताना। बाय दोस्तों।